हेलो गाइस, माई सेल्फ डियर एंड यू आर वॉचिंग डियर लर्निंग यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज हम एक क्या है ना चीज़ मंगाए थे फ्लिपकार्ट से, पर्सनल यूज़ के लिए मैं मंगाया था। तो उसको अभी क्या करेंगे ना, अनबॉक्सिंग करने वाला है। इतना बड़ा चीज़ देखिए, कितना बड़ा चीज़ है। तो ये गेस कीजिए ये क्या होगा। अभी वीडियो को पॉज कीजिए और कमेंट में मुझे लिखिए कि ये चीज़ क्या है, ठीक है। बाद में आपको बाद में बताते हैं, ठीक है। मैं तो वीडियो में आपको सारे कुछ दिखाऊंगा, सब कुछ खोल के दिखाऊंगा अभी, मगर आप थोड़ा जाके कमेंट में मुझे बताइए क्या चीज़ है, ठीक है। तो चलिए मैं ओपन करके आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। अभी हमारे पास चाकू है। अभी चाकू से कट कट किया, देखते हैं इसमें क्या निकलता है। सरप्राइज है। छोड़ो, उसके अंदर और क्या है देख देते हैं थोड़ा। हाँ, बिल है, बस छोड़ो। इसको साइड में रखते हैं। अभी देखिए दोस्तों, ये है कीबोर्ड। जेब्रोनिक का KM2100 का कीबोर्ड है, ठीक है। अभी देखते हैं, इसको थोड़ा निकाल देते हैं, देखते हैं कैसा है क्या है। ये ना जो सेलर बॉय आया था ना, तो उसको उधर से इधर आने में ये थोड़ा अच्छा पैकिंग नहीं हुआ। और इसके साथ क्या है ना, USB इंटरफेस है, साथ साथ 12 डेडिकेटेड हॉटकीज है, मॉड्यूलर डिजाइन है, प्लग एंड प्ले है विद पॉपुलर की। यानी ये जो की है, यानी इंडिया का रुपी जो है होता है ना, वो नहीं है किसी में भी नहीं होता है कि कोई भी कीबोर्ड में, तो इसमें दिया है। तो चलो हम थोड़ा इसको निकाल ही देते हैं। देखिए दोस्तों, ये आ गया आपके सामने कीबोर्ड। इसका जो कोड का क्वालिटी है ना, अच्छा है। देखते हैं खोल के कितना बड़ा होता है। अभी निकल देते हैं पूरा, बाद में देखेंगे। इसको थोड़ा निकाल देते हैं। आपको सारे स्पेसिफिकेशन में, ये चीज़ कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है, आपको बताया था। ये खुद सिर्फ पर्सनल यूज़ करने के लिए मैं लाया था, आपको दिखा दे बस। ये इसका लेंथ बहुत बड़ा है, आप देख सकते हैं कितना बड़ा चलेगा। बहुत अच्छा है, लगभग अच्छा लेंथ भी उसका है। अभी क्या करते हैं ना, इसको हमारे लैपटॉप के साथ लगा के देखते हैं वो चलता है नहीं चलता, ठीक है। तो हम आ गए हैं लैपटॉप में। अभी लैपटॉप में डाल के देखेंगे, ठीक है। यहाँ पे USB में डाल दिया। अभी इधर नंबर लॉक, अभी नंबर लॉक का ये जो है आ गया। अभी कैप्स लॉक लगाएंगे, देखते हैं। कैप्स लॉक भी आ गया। अभी इधर से सारे ऑपरेटिंग करेंगे। थोड़ा सा वेट कीजिए। देखते हैं। हमारा लैपटॉप थोड़ा
हैंग टाइप पे लग रहा है, थोड़ा रुक के देखते हैं। अभी आ गया, अभी इधर से इधर से हमें प्रेस किया, अभी एंटर दबाया, देख लिया खुलते नहीं खुलते, थोड़ा हैंग हो गया, खुल जाएगा कोई बात नहीं, अच्छे से चल रहा है और बहुत सॉफ्ट भी लग रहा है। तो इधर ये की काम नहीं कर रहा, कुछ की जो कि इस साइड में, ओ अभी शायद काम करेगा स्क्रॉल की। देखिए अभी ये जो है साइड है ना, इधर अगर कोई भी की दबाते हैं ना तो ये काम नहीं कर रहा, स्टार भी काम नहीं कर रहा है। ये सब की काम कर रहा है। दोस्तों ये डैमेज हुआ है, इस साइड में इसका डैमेज हुआ है, अगर कुछ भी की प्रेस करते हैं ना उधर कुछ भी नहीं होता। ठीक, अभी देख सकते हैं इधर नंबर लॉक हुआ है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपकी वीडियो अच्छी लगी होगी। तो अभी मैं रिटर्न करूँगा, रिटर्न करने के बाद दोबारा आएगा तो फिर से उसको आपको दिखाएंगे। ठीक है, अभी अगर इधर वॉल्यूम थोड़ा बढ़ाएंगे तो वॉल्यूम की काम करता है, देख सकते हैं। और अभी ब्राइटनेस थोड़ा बढ़ाएंगे तो ब्राइटनेस क्या कौन सा, यही है ना। तो इसमें थोड़ा की काम नहीं कर रहा है, तो अभी कुछ नहीं, ये सारे की काम करते हैं मगर इस साइड में की काम नहीं करते। तो मैं अभी रिटर्न देने वाला हूँ। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। तेरा अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना। और क्या बताऊँ क्या प्रोडक्ट आया है, देखिए बेकार हो गया। ठीक है, तो मैं हूँ द ऑलराउंडर, तब तक के लिए बाय बाय, हैव अ नाइस डे, थैंक यू।